सर जी, या अभी पोंडा में बाई इलेक्शन के लिए टिकट किसको मिलेगा? अभी जो आपने देखा है कि केतन भाटेकर का कोलकाता में बाई इलेक्शन होगा, उसके जो भी कांग्रेस में प्रोसीजर है चुनाव में टिकट देने की, वो प्रोसीजर फॉलो करके टिकट होगी। लेकिन बाद लेकिन अभी में निश्चित किया है कुछ? अभी कुछ निश्चित करके रखा है? देखो, आपको शायद कांग्रेस की पूरा सिस्टम मालूम होंगी, उसके तहत ही फाइनल होते रहता है। तो वो आप सभी को पता है, उसी के तहत फाइनल होगी। नहीं, आपको अभी कैसा दिखता है सर कि केतन भाटेकर ने प्रवेश किया है और बहुत बहुत सारे बढ़िया। केतन भाटेकर जी ने जिस तरीके से इतने सारे, आप देख, हजारों लोग यहाँ पे आए उनके प्रवेश के लिए, एक दमदार नेतृत्व है और कांग्रेस उनके आने से बहुत मजबूत कांग्रेस पार्टी होगी, हमें पूरे यकीन है। ओके, जब कैंडिडेट जल्दी डिक्लेयर हो जाएगा, कैंडिडेट के लिए भी अच्छा काम करने के लिए टाइम मिलेगा। आपका क्या कहना देखो, है? कैंडिडेट जो रहता है वो काम पे लगे हुए रहते हैं। टिकट होती है तो वो ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी की ओर से फाइनल की जाती है। नहीं, अभी फाइनल किसके बारे में सर? राजेश वेरेकर और केतन भाटेकर, इनके बीच। सभी आपको मालूम है क्या है क्या नहीं, ज़्यादा पूछने की जरूरत नहीं आपको। सर, गोवा में अभी जो पणजी में चल रहा है, जो 39A से लोगों का जो मांग एजिटेशन चल रहा है, उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? उसमें जो भी 39A के बारे में ज़मीन, उसका रिजर्वेशन बदलने के बारे में जो एक्ट गवर्नमेंट ने लाई है, उसके खिलाफ कांग्रेस पार्टी भी है। उसमें हमारे आंदोलन में यहाँ की कांग्रेस पार्टी पूरी तरह खड़ी हुई थी। तो ये हमें किसी भी हालत में, अभी असेंबली शुरू हो रही है, हमारे सभी एमएलए एक साथ होकर उन्होंने ले जो कानून जिससे बदल किया है, उसको पूरी तरह से जोर शोर से विरोध करेंगे। कांग्रेस पार्टी कभी भी ये चाहेंगी कि जो कांग्रेस यहाँ गोवा की लोगों की ज़मीन है, यहाँ की जो पर्यावरण है, यहाँ की जो संस्कृति है, उसको मजबूती के साथ हम उसके पीछे हैं और उसमें कोई भी तहस नहस करने की अगर कोई कोशिश करता है तो उसके खिलाफ हम कांग्रेस पार्टी खड़ी होगी। जिस एमएलए को घसीट के लेके आया, उस ऑफिसर के ऊपर अभी तक कुछ कार्रवाई भी नहीं की है गोवा के सीएम ने। आपको देखिए, कैसे दिखता है सर? कोई भी किसी के आंदोलन करने का अधिकार सभी को है डेमोक्रेसी में। अगर उसके लिए अगर कोई जबरदस्ती करता है, उसको मारने की कोशिश करता है या किस तरीके से उसको नुकसान पहुंचाने की कोशिश करता है तो गलत है। उसके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए। ये जो मांग है वो सही है। लेकिन आपका एलओपी जो है, टीसी प्रोटेस्ट के लिए हमेशा रहता है, लेकिन आपका अध्यक्ष है वो दिखता नहीं ज़्यादा करके, 10 मिनट आगे चला जाता है, ऐसा क्यों? देखिए, प्रदेश अध्यक्ष रहो या एलओपी रहो, उनके बहुत सारे प्रोग्राम रहते हैं। मैंने आपको कहा है स्पीच में मेरे कि एक दिन में 10-10 जगह पे आंदोलन हो रहे हैं अलग अलग तरीके से। अनरेस्ट है लोगों में, तो सभी तरफ वहाँ पे अगर सब तरफ जाना चाहिए। बाब, आयज केतन भाटीकाराचो काँग्रेसीन प्रवेश जाल्लो आसा, सो खंय तरी बाय इलेक्शनूय लागीं पावल्ले आसात। सो ह्या वेळाचेर तेंचो प्रवेश जावप आनी तुमीय बी हांगासर खंय तरी शर्यतीन आसा, सो ह्या पुराय गजाली कडेन कशें पळयता? हें जें आतां इलेक्शन आसा, बायपोल, म्हणजे आज केतन भाटीकाराचो जो प्रवेश जाला, हांवें हाजे पयलीं म्हटलां की हो प्रवेश आसा तो काँग्रेस पार्टी सशक्त करपाक, म्हणजे संघटीत करून आमचें जें बळ आसा काँग्रेस पार्टीचें, हें बळ वाडोवपाक लागून हो आज प्रवेश जाल्लो आसा। आज तुमी पळयलां आसतलें, सगळे वक्त्यांनी एकूच नारो दिला की बाय इलेक्शन आनी 2027 इलेक्शन हाका बीजेपी पार्टीक कशी हरोवप, हाजेरूच सगळ्यांचें भाश्य जाल्लें आसा आनी सगळ्यांचो फोकस तो आसा की बीजेपीक हरोवप होच फोकस आनी होच आमचो एजंडा। तेज्या भायर आमचो अजून कांय विचार जाल्लो ना। केतन भाटीकार आयलो, केतन भाटीकाराचे कार्यकर्ते, आमचे कार्यकर्ते हे सगळे एकठांय येवन काम करतले। हांवें ताका तेंच सांगलां की जे खंय कार्यकर्त्यां मदीं केन्ना केन्ना मतभेद आसता, तेन्ना हेच कार्यकर्ते एकामेका भितूर लडल्या आनी ते आज एकठांय आयल्या म्हणटकीर थोडोसो एक वेळ वचूंक शकता, पूण आमी दोगांय लिडरांनी, हांवें आनी केतन भाटीकारान, त्या कार्यकर्त्यांक एकठांय घेवन वचून आमी येणारे बाय इलेक्शन निवडणूक कशें जिखप हाजेर आमचो भर आसतलो। ओके, जर तिकेट जर बाय इलेक्शनाची जर केतन भाटीकाराक दिली आसत जाल्यार तुमी तांकां सपोर्ट करतले? पळय, आज कशें आसा, आज तिकेटीचो प्रश्नूच येवना। आजूच तेजो पक्षान प्रवेश जाल्लो आसा। सो म्हाका दिसना की टिकेटीचें एक हें पळोवन तो काँग्रेस पक्षान प्रवेश केला. आज तुमी पळयला आज सभेक खंयच तशें कांय चित्र आज टिकेटीचेर खंयच्याच नेत्यान भाश्य केल्लें ना. जर भाश्य केलां जाल्यार तें काँग्रेस पक्ष बळकट करप आनी एनआरओ दोनूय बाय इलेक्शन आनी 2027 इलेक्शन जिखप. बाकीच्यो ओवरऑल ज्यो मिटिंग्स ज्यो जाता त्यो तुमी वांगडा एटेंड करतले, सगळे एकी कडेन मेळून पुराय स्ट्रेटजी ठरयतले? पळय, आज आज म्हाजे कडेन हांवें गेली 5 वर्सां जालीं काँग्रेसची लिडरशीप फोंडेच्या मतदारसंघाची सांबाळ्या. म्हाजे बरोबर विलियम आसा, म्हाज्या बरोबर आमचो डीसीसीचो मेंबर फ्रांसीस आसा. आमी सगळ्यांनी मेळून ही काँग्रेसीचें कार्य गेले 5 वर्सां फोंड्यान सांबाळ्ळें. तुमी पळयलां आसतलें लोकसभेचें इलेक्शन जें 2 वर्सां पयलीं 24 लोकसभेचें इलेक्शन जालें, हें एकाकी आमी कांय मोजके आनी आमचे जे प्रामाणीक कार्यकर्ते आसा, हे प्रामाणीक कार्यकर्त्यांक घेवन आमी हांगा लोकसभेचें काम केलें. तेन्ना मगो, बीजेपी, बाकी सगळे पक्षाचे नेते हे एकटे आशिल्ले, पूण आमी खंयच बळी पडले ना. आमी प्रामाणीकपणान काँग्रेसी बरोबर रावल्या. आमी केन्नाच ह्या बीजेपीचे जी कितें आमिशां, आमच्याय कार्यकर्त्यांक खूब आमिशां आयलीं, नोकऱ्यो दिता तुमकां, कॉन्ट्रॅक्ट दिता तुमकां, खंयचे आनी कसले इव्हेंट मॅनेजमेंटाचे कॉन्ट्रॅक्ट दिता, पूण आमचे कार्यकर्ते बळी पडले ना. ते म्हाज्या बरोबर तटस्थ आसा, प्रामाणीकपणे काम करता आनी 2022 न्हय जाल्यार ते 2017 म्हाज्या बरोबर आसा आनी ती म्हाजी खरी ताकद. ओदो सुद्दां हांवें नमूद केलां की हांवें तांकां अभिवादन केलां की ज्या कठीण परिस्थितीन ते आमच्या बरोबर रावले. सत्ते मुखार टिकाव धरप हें तितकें सोंपें आसना. विरोधी पक्षान 5-5 वर्सांचो काळ काडप, विरोधान रावप आनी विरोधान तें सहन करप हें सोंपें काम आसना. हें आमी एकठांयपणान दाखयल्लें आसा आनी हें आमचें बळ आसा. सो आता तुम्ही केतन भाई कसो कितें welcome करता तुम्ही काय तुमच्या पक्षात? तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.